आकाशीय बिजली। बच्चों, तुम जानते ही हो कि आकाशीय बिजली भी एक प्राकृतिक आपदा ही है। बरसात के मौसम में जब आकाश काले बादलों से घिरा होता है, हम आकाश में बिजली कड़कते हुए देखते हैं। बिजली इमारतों, पेड़ों या मैदान पर गिर सकती है। जिस स्थान पर बिजली गिरती है, उस स्थान की सभी वस्तुएं जल जाती हैं। बिजली गिरने से कभी-कभी जीव जंतुओं, यहाँ तक कि मनुष्यों की भी मृत्यु हो जाती है।